दिखाते चले कि हमारे पास डॉलन्स कंपनी का इन्वर्टर टेक्नोलॉजी के अंदर फुल डीसी इन्वर्टर में टर्किश मॉडल जो है वो 4 डोर फ्रेंच डोर जो है आगे, जिसके अंदर 6 दिन अगर आप इसको ना भी चलाएं तो 6 दिन तक अपने अंदर कूलिंग रखने की सलाहियत रखता है। इसमें आपको दिखाते चलेंगे इसके अंदर जो इसका फ्रीज़र का साइज़ है वो बहुत बिग साइज़ के अंदर फ्रीज़र है, और जो इसके अंदर आप फ्रिज देखेंगे तो इसके अंदर जो फ्रिज का साइज़ है वो भी बहुत वास्ट कंपार्टमेंट के अंदर आता है, जिसमें हम आपको दिखाते चलें कि इसके अंदर हमारे पास यहाँ पे टर्बो कूलिंग फैन सिस्टम वगैरह जो है वो देखने को मिलता है। तो बहुत वास्ट स्पेस के साथ है, बाकायदा इसके अंदर बॉर्डर डेक्स भी दिए गए हैं, और इसके अंदर यहाँ पे आपको दिखाते चलेंगे टर्बो कूलिंग फैन सिस्टम जो है वो भी लगा हुआ है। तो बेहतरीन चीज़ है, क्वालिटी वाइज आउटस्टैंडिंग चीज़ है। तो इसको हम आपको बंद करके दिखाते हैं। इसके अंदर आपको दिखाते हैं यहाँ पे ये फीचर है, ये फीचर है इसके अंदर, आप फीचर्स के चेक कर सकते हैं।